छत्तीसगढ़ के बिलासपुर में एक बार फिर से कफ सिरप पीने से मौत हुई है। जानकारी के अनुसार शुक्रवार के दिन बरतौरी में मेडिकल शॉप संचालक चोलाराम कौशिक के पास गांव में ही फोटो स्टूडियो चलाने वाले खगेश कौशिक और उसका साथी किशन पारकर पहुंचे थे। किशन भी बरतौरी का ही रहने वाला है। दोनों युवकों से चोलराम ने कहा कि उसके पास एक कफ सिरप है जिससे बहुत नशा होता है। उसकी बातों में आकर खगेश और किशन दवा पीने को तैयार हो गए। इसके बाद तीनों ने 100 ml की 2 कफ सिरप पी ली और अपने अपने घर चले गए। तीनों के घर जाने के बाद कुछ देर बाद खगेश और किशन की तबीयत बिगड़ने लगी। घर वालों ने जब जानकारी ली तो उन्होंने मेडिकल दुकान से कफ सिरप पीने की बात उन्हें बताई। इधर मेडिकल स्टोर चलाने वाले चोलाराम की तबीयत भी बिगड़ने लगी, जिसके बाद देर रात तीनों को सिम्स में भर्ती करवाया गया है, जहां पर इलाज के दौरान खगेश की मौत हो गई है। वहीं चोलराम और किशन की हालत गंभीर बनी हुई है। अगर सिरप में गड़बड़ी पाई गई तो मेडिकल स्टोर और एजेंसी से दवाइयां जब्त की जाएंगी। इस मामले को लेकर एएसपी ग्रामीण रोहित झा ने कहा है कि हम मामले की जांच कर रहे हैं। इसके लिए हम डॉक्टरों से भी बात कर रहे हैं। जांच के बाद दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। छत्तीसगढ़ की सभी खबरें देखने के लिए देखते रहिए छत्तीसगढ़ एक्सप्रेस न्यूज। सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।